श्वासक्रिया असुविधा तो कौ मुहूर्त भी सृष्टि हो पार किंतु जनरली आम देखीचे जदि हठात श्वासक्रिया किसी असुविधा है ताहले आमे सेटा को धरिबा जे तार हार्ट अटैक है कि इमिडिएटली सांगे सांगे हार्ट अटैक है कि किंबा ब्रेन रे अटैक है ये दुईटार जनरली श्वासक्रिया हठात असुविधा है सेटा होची माने प्रेजेंटेशन हुए से किंतु जनकर धर ब्रोंकियल आजमा अच्छी तार आजमाटिक टेंडेंसी अच्छी कि तार ब्रोंकाइटिस अच्छी यही सिचुएशन रे आजमाटिक अटैक केतबेले आसीपर से समय जदि अटैक आसला ताहले श्वासक्रिया उपरे तार प्रभाव पड़े बहुत सडनली से माने निश्वास नहीं पारती ऑक्सीजन मिलेनी तांको से कार्बन डाइऑक्साइड छाड़ी पारती निश्वास ना नहीं पारती ना निश्वास छाड़ी पारती सो एमानकर गोटे डिजीज अच्छी से डिजीजटा श्वासक्रिया को प्रभाव पकाए एवं जो मुहूर्त से डिजीजटा टिके एक्सासर्बेट करे माने बढ़ी जाए से मुहूर्त में निश्वास रे असुविधा हुए किंतु हार्ट अटैक है कि ब्रेन रे अटैक है सांगे सांगे धरतु गोटे है आमर कोरोनरी थ्रोम्बोसिस बहुत पेन हुए एवं से निश्वास नहीं पारिबनी कारण हार्टटा भल कर काम करेनि लंग्स रे केबे केबे पानी जमी जाए कि हार्ट रे तार हार्ट रेटटा बढ़ी जाए सांगे सांगे कि हार्ट रेटटा कमी जाए तार प्रभाव प्रथमे पड़े निश्वास नवा उपरे तेणु श्वासक्रिया यही समय मानक जेनराली होता है लोक मैंने यहाँ जाना उचित हठात हो कि आस्ते आस्ते श्वासक्रियाटा खराब होती आस्ते आस्ते केतले हम कार ब्रोंकाइटिस अच्छी बहुत पुराना रोग अच्छी से सब बेले किसी ना कि तार निश्वास रे असुविधा होके चलीगला बेलू बसी था तो किसी असुविधा होनी कि टिके चलीगले तार निश्वास रे असुविधा हो तेणु यही सब लोक मान श्वासक्रिया सब बेले किसी ना कि असुविधा थाए किंतु किसी जदि गोटे स्ट्रेस पड़े सांगे सांगे कि जर क्या जर है कि किए टे चलीगला कि किए कौन गोटे संवादटे गोटे शुणिला बहुत खराब संवाद से समय तार सांगे सांगे सेटा आग्रावेट कर श्वासक्रिया रे असुविधा परिलक्षित हुए घरे समस्ते तो डाक्तर नुहति कि समस्ते मेडिकल प्रोफेशनल नुहति तेणु से केमी जानवे जे श्वासक्रियाटा असुविधा है जड़े लोक आम निश्वास नौचे आम जब निश्वास नौचे आम तो भावुने आम जो निश्वास नौचे बोले आम जापारे आम ऑटोमेटिकली निश्वासटा नहीं चलीचे किंतु जड़े जदि श्वासक्रिया असुविधा हुए से कह जे मते निश्वास नबारे कष्ट होची से निश्वास जोर जोर नब कि निश्वास नहीं पारिबनी एवं कह मते निश्वास रे कष्ट होची निश्वासर जितेटा थाए आम के 16 कि गोटे मिनिट रे 16 थर कि 20 थर आम निश्वास नौ है निश्वास नौ एवं छाड़ू जार श्वासक्रिया असुविधा थाए सी हुए तो 40 थर नब कि 50 थर नब कि 8 थर नब बहुत कम नब जो कम नब कि बेसी नब बेसी नाला से कनसीयस हो प्रति एवं सी एते कनसीयस थी जाक निजे निजे कह नहीं पारुनी केबे केबे आमे देखा जे सी कहीं निश्वास नहीं पारुनी कि से बहुत जोर जोर निश्वास नौची है तेणु आम निजे भी देखिपर जे तार निश्वासटा नॉर्मल नुहे घरे जदि आम सब बेले देखुचे एवं सी किसी काम करि पारु आसी जाउची बसी जाइची कथा कहला बेलू कहि पारुनी आमे गोटे ताकू पचारुचे सी कथाटा कंप्लीट करि पारुनी गोटे सेंटेंसटे वाक्यटा कंप्लीट करि पारुनी सेटा ना आमे जानिबा जे तार श्वासक्रिया असुविधा अछि देखो जदि श्वासक्रिया असुविधा है आपण घरे सांगे सांगे तो अतिकम डाक्तर को डाकी दे पारे कि पेसेंट को लेकरी आपण हॉस्पिटल को नियरेस्ट काजुआलिटी किंबा कौन सी छोट हॉस्पिटल भी ताकू नहीं पारे गोटे छोट जिनिस आपण करें घरे घरे तांकर
ନେକ୍ଟାକୁ ଫ୍ଲେକ୍ସ କରିବେନି, ମାନେ ନେକ୍ଟାକୁ ବଙ୍କା କରିବେନି, ନେକ୍ଟାକୁ ଟିକେ ଧରି ଦେଇକରି ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡ କରିଦେବେ ହେଲା। ଗୋଟେ ତକିଆ ଦେଇପାରିବେ ଆପଣ କାନ୍ଧ ତଳେ ତକିଆ ଦେଇଦେଲେ ନେକ୍ଟା ଟିକେ ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡ ହେଇଯାଏ। ନେକ୍ଟା ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡ ହେଇଗଲେ ଶ୍ୱାସନଳୀଟା କ୍ଲିଅର ହେଇଯାଏ ହେଲା। ଏତିକି ଆପଣ କରିପାରିବେ। ଯଦି ଘରେ ଅକ୍ସିଜେନ ଥିବ, ଯେମିତି COPD ପେସେଣ୍ଟସ୍ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ କେଉଁ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ସେମାନଙ୍କର ଅସୁବିଧା ହେଇପାରେ। ତେଣୁ ସାଧାରଣତଃ ସମସ୍ତେ ଘରେ ଅକ୍ସିଜେନ ସୁବିଧାଟା ରଖିବା ଉଚିତ। ଆଜିକାଲି ଅକ୍ସିଜେନ ସିଲିଣ୍ଡର ମିଳୁଛି, ଆପଣ ତାକୁ ଟିକେ ଅପରେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଶିଖିଗଲେ ସେ ଅକ୍ସିଜେନ ତାଙ୍କୁ ଦେଇପାରିବେ। ଅକ୍ସିଜେନ ଦେଇକରି ଆପଣ କାହାକୁ ଡାକିକିରି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତାଙ୍କୁ ହସ୍ପିଟାଲକୁ ନେଇକି ଯିବେ। ଅକ୍ସିଜେନ ସାଙ୍ଗରେ ଆପଣ ନେଇକି ଯିବେ, ପେସେଣ୍ଟ ମାନେ ସାଧାରଣତଃ ବଞ୍ଚିଯାଆନ୍ତି। ଆଉ ନେଲା ବେଳେ ସବୁବେଳେ ପେସେଣ୍ଟକୁ ସିଧା କରିକିରି ନେବେନି, ପେସେଣ୍ଟକୁ ସବୁବେଳେ ଲାଟରାଲ ପୋଜିସନରେ, ମାନେ କର ନେଇକରି ପେସେଣ୍ଟକୁ ପଠେଇବେ। ଯୁଆଡ଼େ ବି ଯିବେ ସିଧା ନେଲେ ପୁଣି ଟଙ୍ଗ ଫଲ୍ ବ୍ୟାକ୍ କରିବ, ପୁଣି ଶ୍ୱାସରୁଦ୍ଧ ହେଇପାରିବ। ସବୁବେଳେ ଶୁଆଇକିରି, ମାନେ କର ନେଇକରି ଶୁଆଇକିରି ଆପଣ ନେଇପାରିବେ।